अस्सलाम वालेकुम जी, सब मौजूद हूँ डेरा इस्माइल खान में। आज जो है तितरों का मुकाबला हुआ बड़ा, और इसमें 270 जो पार्टिसिपेंट थे जिन्होंने हिस्सा लिया, और 270 में से जो है फर्स्ट पोजीशन हासिल की है जिगर ढोला जिगर उस्ताद ने, और 296 आवाज़ें निकाल कर इनके तितर ने 1 घंटे में जो है पहली पोजीशन हासिल की है। तो सबसे पहले सर आपको मुबारकबाद पेश करते हैं, आपके तितर ने जो है 270 जो पार्टिसिपेंट थे उनमें जो है पहली पोजीशन हासिल की है। सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। थैंक यू वेरी मच जी, बड़ी मेहरबानी, अल्लाह आपको खुश रखे जी। ये बताएंगे ये मुकाबला आपने पहली मरतबा ये ऐसे पहली पोजीशन हासिल की है, ये डेरा इस्माइल खान में आप पहले भी जो है मुकाबले होते हैं तो उनमें कौन कौन सी पोजीशन आपने हासिल की थी? जनाब मैं 1968 से ये काम शुगल में हूँ, इसमें जो है ना मेरी वो है 1968 से तीतर का शौक़ कर रहा हूँ। तो एक दफ़ा नहीं कई बार, ये सैकड़ों बार मैंने जो है ना ये इनाम हासिल किया, फर्स्ट पोजीशनें ली हैं। पिछले साल भी मैंने अनार शाह में 280 आवाज़ें मेरे तीतर ने लगा कर फर्स्ट नहीं चौथी पोजीशन ली थी। और मेरे पास वो घोड़ा था, वो हर साल हर जुमे को भी फर्स्ट मारता था और इतवार को भी फर्स्ट मारता था। 2 साल वो रहा है। और उसके बाद एक तीतर का नाम था भोलू, वो तकरीबन हर पीढ़ में फर्स्ट सेकंड लगाता रहता था। तो ऐसी क्या बात है आपके तितर में, आप क्या उनको खिलाते हैं, क्या उनकी खुराक होती है जो है टॉप पे रहते हैं आपके तितर हमेशा से? हम लोग उसके साथ एक तो पहले मेहनत करते हैं, सुबह सवेरे अर्ली इन द मॉर्निंग हम जाते हैं, सुबह सवेरे इसको टोरा देते हैं, फिर सेकंड टाइम जाते हैं सब्ज़ा दिखाकर, फिर वापस उनको ले आते हैं। शाम को उनको बादाम वगैरह पिस्ता ये जो चीज़ें होती हैं वो खिलाते हैं। और इनको और बात यह है कि असल परिंदे को खुश होना चाहिए। हमारी कोशिश होती है कि हमारा जो परिंदा है ना खुशहाल रहे। जब खुशहाल होता है तो यही काम करता है। जैसे आज उसने 296 आवाज़ें मारकर फर्स्ट पोजीशन ली है। तो ये आपने इनके लिए कोई अलहदा सेटअप बनाए हुए घर में, या घर के माहौल में जो है तितरों को रखते हैं आप? घर में ही रखते हैं, घर के माहौल में भी ये खुश होते हैं, बाहर जंगल में भी ये खुश होते हैं। बहरहाल ये हमारा ऐसे है कि हमारी जान है, बस रात को सोते हैं तो साथ होता है, बाहर सोते हैं। आजकल तो मौसम जो है ना गर्मी का है, गर्मी में भी साथ बाहर अपने साथ लटका देते हैं, ठहरा रहता है। तो आपके आगे जो बच्चे हैं वो भी इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, या आप जो है खुद इस चीज़ को करते हैं? हाँ, सारे तो नहीं हो सकते, कोई एक बच्चा निकल है जिसको शौक़ है परिंदे का, हो सकता है कि वो फ्यूचर का वो भी है उस्ताद कहलाए। ये खुराक तो आपने बताई, इसके अलावा आप ये बताएं कि जो आपके पास तितर है वो कौन सी नस्ल का है? मेरे पास तीतर हैं तकरीबन 6-7 हैं, तकरीबन सारे सिंधी नस्ल के हैं और मैंने सिंध से खरीदे थे। तो ये आप बच्चे पालते हैं इनको, किस तरह से इनका जो प्रोसीजर है ग्रोइंग का ये कैसे होता है? बच्चे तो नहीं हमने बड़े लिए हैं, बच्चे तो फिर 3 साल उनकी मेहनत करनी पड़ती है। ये हमने ख़रीदा था, ये मेरा दोस्त है गुफरान साहब, ये इसने ढूंढ लाया है सिंध से, और इसकी मेहनत है ये सारी इसी। तो एक तितर की कितनी लाइफ होती है, कितनी उम्र होती है, कितनी उम्र तक जो है वो मुकाबले में हिस्सा ले सकता है कोई भी तितर? मेरी लाइफ में मेरे सामने मेरे वालिद साहब को शौक़ था तो 23 साल हमारे घर में ज़िंदा रहा, ठीक ठाक हमने उनके साथ शुगल करते रहे 23 साल, 23 ईयर। साल बाद यहाँ पे प्रोग्राम मुनक़द होता है, कब कब होता है यहाँ? ये हर वीकली होता है इसका प्रोग्राम, जुमे को होता है, कहीं किसी जगह पर इतवार को होता है। अब गर्मियों में, सर्दियों में ये कुरीज़ों पर आ जाते हैं, सर्दियों में ये नहीं आवाज़ें नहीं लगाते। अच्छा, ये नहीं कि ये हर हफ्ते ये प्रोग्राम मुनक़द होता है? हर हफ्ते प्रोग्राम होता है। अगले हफ्ते अब इसमें तोसा शरीफ में है, वहाँ पर एक पीड़ मुनक़द हो रहा है, वहाँ पर बड़ा अच्छा शौक़ होगा। तो आप हर मुकाबले में हिस्सा लेते हैं, या फिर आप कोई एक आपकी कोई लिमिट है, या मैंने एक मुकाबले में हिस्सा ले लिया तो फिर आप आगे नहीं ले सकते हैं? हर जुमे को लेते हैं, इतवार को तो इतवार को भी लेते हैं। पिछले इतवार को मैंने लगाया था फर्स्ट पोजीशन ली थी, जुमे को मैंने लगाया था तीसरी पोजीशन आई थी पहाड़पुर में। तो तकरीबन हर हफ्ते लगाते हैं। तो ये आपके पास जो तितर है इनकी क्या है, कीमत क्या है, प्राइस क्या है इनकी? शौक़ का कोई मूल नहीं होता, तो इसमें तो हमारे दोस्तों ने किसी ने अभी नियर फ्यूचर लिया है कोई 35 लाख का,
अच्छा, तो इसका तो जितनी कीमत कहें कम है, शौक में तो कोई मोल नहीं होता। वाकई 35 लाख में मेरे ख्याल से काफ़ी बड़ी रकम है। और जिस तरह से आपने बताया कि बचपन से आप इसको चीज़ को करते आ रहे हैं, और जैसे आपने बताया कि आप उनका सोते हैं तो आपके साथ तो होता है, जिस तरह से मेहनत करते हैं तो मेहनत जो है रिजल्ट लेके आती है। बिल्कुल जी, मेहनत का रिजल्ट ये है, सामने है आपके। मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत बगैर तो कोई सी चीज़ पर नहीं हो सकती। थैंक यू। तो ये जी जेकर उस्ताद मेरे साथ मौजूद थे डेरा इस्माइल खान से। बचपन से जो है इन्हें शौक़ था तितर पालने का, और इनके पास जो तितर हैं वो सिंधी तितर है। और जिस तरह से इन्होंने बताया कि ये खुराक उनकी टाइट रखते हैं, और सबसे बड़ी बात उन्होंने ये बताया कि परिंदे को आपने खुश रखना है। तो अगर परिंदा खुश होगा तो फिर ज़ाहिर बात है मेंटली तौर पे अगर वो खुश होगा तो जब वो पार्टिसिपेट करने के लिए मैदान में उतरेगा तो फिर वो जो है जीत कर ही बाहर निकलेगा आवाज़ें निकालने के मुकाबले में। तो मेरे ख्याल से हम इनको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद भी पेश करते हैं, और ऐसी सरगर्मियाँ होनी चाहिए ताकि मुख्तलिफ आजकल हम देखते हैं खेल जो है दम तोड़ते जा रहे हैं। तो ये एक खेल देख कर बड़ी खुशी हुई, फर्स्ट टाइम मैंने जो है ऐसा खेल देखा है। तो ऐसे जो मुकाबले हैं ये होने चाहिए। इसी तरह ऐसे जो लोग जीत जाएँ या ऐसे जो पार्टिसिपेंट हैं उनकी जो है मदद करनी चाहिए, उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए ताकि मुस्तकबिल में ये खेल चलते रहे, ये खेल ख़त्म ना हो। तो वंस अगेन जिगर उस्ताद आपको बहुत मुबारकबाद, और बहुत खुशी आपसे मिल के। और इसी के साथ नाज़रीन इजाज़त चाहते हैं आपसे। अल्लाह हाफ़िज़।